देखो, आज ये माता पिता अपनी बेटी के लिए ऐसा गिफ्ट तैयार कर रहे हैं जिसे वो हमेशा हमेशा के लिए याद रखेगी। दरअसल ये अपने दोनों हाथों को मिलाकर इस केमिकल में घुसा देते हैं जिससे कि इसके अंदर दोनों हाथों की स्ट्रक्चर बन सके और अब इसमें सफेद सीमेंट का घोल बनाकर डालने लगते हैं। लेकिन अब देखना ये है कि क्या सच में इस केमिकल के अंदर इनके हाथों की स्ट्रक्चर बन पाई है या नहीं। तुझे महादेव की कसम, आज इस वीडियो को लाइक करके फॉलो कर और अपने 5 पक्के मित्र को शेयर। आज के आज तुझे बहुत बड़ी खुशखबरी मिलेगी और कमेंट में हर हर महादेव लिखकर जाना और फॉलो नहीं करेगा तो आज के आज तेरा दिन खराब। अंत में इसके अंदर तो बिल्कुल 2 कॉपी स्ट्रक्चर बन जाती है।